जंगली सुअर के बारे में तो आप जानते ही होंगे, जो कि जंगल में पाए जाते हैं और बेहद ही कम लोग ऐसे हैं जो इन जंगली सुअरों को पालने का काम करते हैं। इसका कारण है इनकी आक्रामकता। ये जानवर बाकी सुअरों से ज्यादा आक्रामक होते हैं, जिन्हें बहुत ही जल्दी गुस्सा आ जाता है और गुस्से में आने के बाद सामने चाहे कोई भी हो, ये किसी को नहीं छोड़ते। यहाँ तक कि इंसानों को भी इनसे बहुत ज्यादा खतरा होता है। ये दिखने में भले ही आम सुअरों की तरह दिखते हैं, लेकिन इनकी असलियत का पता तो तब चलता है जब इनके अंदर की आक्रामकता। इनके मुंह में 2 बड़े और तेज दांत होते हैं, साथ ही इनके दांत आकार में भी बड़े होते हैं, जिनकी मदद से ये अपने दुश्मन का सामना बड़ी आसानी से कर सकते हैं।